पानी पानी लीजिए, पानी लीजिए। क्या कदर मचा रखा है, ना खुद सोते हो ना दूसरों को सोने देते हो। अरे जीना हराम कर रखा है, मरते भी नहीं हो तुम लोग। दोस्तों, क्या आपके घर में भी ऐसा ही होता है? तो मेरी आपको एक सलाह है कि आज ही खांसी की रामबाण दवाई ब्रोंकोडिल आयुर्वेदिक सिरप बाजार से खरीद कर लाएं और अपने घर की सुख शांति को बचाएं। ब्रोंकोडिल है जहां, खांसी नहीं वहां।